एक शांत ठंडी हवाओं वाला छोटा सा गांव। और उस गांव में रहता था एक बहुत ही स्मार्ट हैंडसम नौजवान सूरज। चेहरे पर देशभक्ति की चमक और आंखों में सपनों की एक गहरी उम्मीद। सूरज की माँ ने उसे बचपन से ही एक ही बात सिखाई थी, देश सबसे ऊपर होता है बेटा। और इसी सीख को दिल में रखकर सूरज फौज में भर्ती हो गया। कुछ ही सालों में मेहनत और बहादुरी से वह फौजी अफसर बन गया। गांव वाले उसे गर्व से देखते। हमारे सूरज ने तो पूरे गांव का नाम रोशन कर दिया। नफीसर, एक दिन सूरज छुट्टियों में घर लौटा। मां ने उसे देखते ही उसकी आंखों में सपनों की एक और चमक भर दी। बेटा, मैंने तेरी शादी तय कर दी है। गांव में चारों तरफ ढोल नगाड़ों की आवाज थी। घर को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा था। हर ओर खुशी का माहौल, हर चेहरा मुस्कान से भरा हुआ। और फिर आ गया वो पल जब चांद जैसी सुंदर दुल्हन लाल जोड़े में गहरे सिंदूर और झिलमिलाते गहनों के साथ घर की देहरी पर आई। उसकी नीली गहरी समुद्री आंखें किसी को भी पहली नजर में मोहित कर देती। उस रात कमरा फूलों से महक रहा था। दुल्हन घूंघट में बैठी हल्की सी मुस्कान लिए सूरज का इंतजार कर रही थी। सूरज धीरे से उसके पास बैठा, उसके हाथों को अपने हाथों में लेकर बोला, मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। तुम मेरी जिंदगी हो, लेकिन हाँ, अगर देश ने पुकारा तो मैं जान देने से भी पीछे नहीं हटूंगा। दुल्हन की आंखें भर आईं। उसने बेहद धीमे से कहा, मैं तुम्हारे साथ हूं आखिरी सांस तक। दोनों हाथों में हाथ लिए चांदनी रात में देर तक बातें करते रहे, जैसे वक्त ठहर सा गया हो। अभी सूरज उगा भी नहीं था कि उसका फोन जोर से बजा। दूसरी तरफ था फौज का हेड कमांडर। सूरज, सीमा पर जंग शुरू हो चुकी है। तुम्हारी छुट्टी अभी के अभी रद्द। रिपोर्ट करो। दुल्हन घबरा गई, रो पड़ी, उसके हाथ कांपने लगे। वह सूरज की वर्दी पकड़कर कहने लगी, अभी तो आए हो, अभी कहाँ जा रहे हो? लेकिन फौजी दिल तो लोहे का होता है। सूरज ने आंखें पोंछीं, पत्नी की माथे पर चूमकर बोला, रो मत, मैं जरूर लौटूंगा। और वह चला गया। शादी के दूसरे ही दिन बॉर्डर पर भयानक जंग शुरू हुई। सूरज बहुत बहादुरी से लड़ा और आखिर वह जंग में लड़ते लड़ते दुश्मन की गोली खाया और शहीद हो गया। की छत पर उसकी दुल्हन रोज खड़ी रहती, दूर सड़क की तरफ नजरें लगाए, कब आएगा मेरा सूरज। लेकिन एक दिन गांव के रास्ते पर फौजी गाड़ी रुकी, पर उसमें सूरज नहीं था। उसकी तिरंगे में लिपटी अर्थी थी। पूरा गांव सन्न, सिर्फ रोने की आवाजें और टूटे हुए दिलों की गूंज। चूड़ियों से सजे हाथ अब बिल्कुल खाली। सूरज की दुल्हन भागती हुई आई, उसके हाथों की भारी भारी चूड़ियां, माथे का गहरा सिंदूर, हथेलियों की मेहंदी जो अभी भी हल्की हल्की चमक रही थी। सब मानो एक झटके में सूना हो गया। वह अर्थी के पास बैठी और टूटी हुई आवाज में बोली, सूरज, तुमने कहा था जीवन भर साथ निभाओगे, लेकिन ठीक है, जितनी तुम्हारी कुर्बानी है उतनी ही मेरी भी। उसकी आंखों से बहते आंसू तिरंगे पर गिरते रहे और पूरा गांव उसकी पीड़ा के सामने झुक गया। गांव के लोग आज भी कहते हैं, सूरज सिर्फ अपनी दुल्हन को नहीं, पूरे देश को अपना दिल दे गया। और उसकी दुल्हन, वह आज भी छत पर जाकर आसमान की तरफ देखती है, जैसे उससे कह रही हो, मैं आज भी तुम्हारे साथ हूं, आखिरी सांस तक। प्लीज मेरे दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।